नमस्कार फ्रेंड, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत, वेलकम। फ्रेंड्स, बैंक पेंशन अपडेशन एक्स ग्रेसिया यूबीयू एंड आईबीए का रोल, इन सभी प्रकरण पे, इन सभी एपिसोड्स पे हमारे एक्स बैंकर श्री रमेश भटेजा जी ने अपना एक एनालिसिस प्रेजेंट किया है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। डियर पेंशनर फ्रेंड्स, नाउ यूबीयू आईएआईबीए आर वंस अगेन मेकिंग एन अटेम्प्ट टू एग्जिबिट देमसेल्व्स एज द बिग यूनियंस हु हैव बीन वर्किंग फॉर द वेलफेयर ऑफ पेंशनर्स सिंस द इंट्रोडक्शन ऑफ पेंशन स्कीम इन पीएसबी इन 1993, बट दे आर डिस्टार्टिंग द फैक्ट्स एंड काउंटिंग द अचीवमेंट्स फॉर रिजॉल्विंग सर्टेन एनोमलीज विच वेयर क्रिएटेड बाई देम इन द पास्ट। उन लोगों का ही खड़ा किया हुआ यह प्रॉब्लम है जो अब वो रिजॉल्व करने की ओर बढ़ रहे हैं। इट इज ए फैक्ट दैट द क्रेडिट ऑफ इंट्रोडक्शन ऑफ पेंशन स्कीम इन पब्लिक सेक्टर बैंक गोज टू लीडरशिप ऑफ AIBA, बट वी कैन नॉट इग्नोर द फैक्ट दैट AIBA kept silence till date on the issue of introduction of updation clause in pension regulation 1995, which is being used by IBA as a strong weapon for denying updation on the lines of RBI. Merger of only 1616 points of DA instead of 1684, tempering of DA for pre-2002 retirees, denying arrears to the retirees between 2002 to 2005 when the 100% DA was merged with effect from 2002, introducing a special allowance in the 10th bipartite settlement with malafide intention causing financial loss to the pensioner are the big malicious achievement of the AIBA UOPU. If they count these issues at their achievement, they should feel ashamed for causing every time harassment to pensioners. Now they have agreed for the payment of ex gratia to pensioners instead of pension revision on lines of RBI. We should take it granted that after deciding the ex gratia, pension issue is closed from their side till November 2027. They still say that the cost updation will be 1 lakh crore, which is not possible for banks. Although the cost of updation is none of their business and is being unjustifiably escalated, but the question is as to why the regulation number 11 of the BPER 1995 was not adhered to the properly and why the pensioner should suffer their negligence. Our pension is regulated by a subordinate act named as Bank Pension Regulation 1995, which cannot be discussed or amended to cut short the benefits being given to us. It is therefore advised to these leaders to leave the pensioner issues as we are not their members. On similar lines, they are mercilessly charging exorbitantly high insurance premium, ignoring the recommendations of the Khandelwal committee and the misinterpreting the letter of the MOF. We also request the banks to use their powers rendered to them for resolving the updation issues and other anomalies by their board of directors with consultation of RBI and Ministry of Finance. Regards, Sri Ramesh Bhateja, pensioner from ESBBJ. Friends, भटेजा जी ने जो एनालिसिस किया है, वाकई हम ये मानते हैं कि चलिए AIBA ने पेंशन के लिए पब्लिक सेक्टर बैंक में लागू करने के लिए परिश्रम किया, लेकिन क्या जो गलतियां उन्होंने की, अगर स्पेशल अलाउंस 10th बाईपार्टाइट में नहीं आता तो पेंशनर को फाइनेंशियल लॉस को नहीं फेस करना पड़ता, लेकिन 10th बाईपार्टाइट में स्पेशल अलाउंस लागू होने के बाद भी इस एनोमली को 11th बाईपार्टाइट में, अगेन 12th बाईपार्टाइट में दूर नहीं किया गया। दूसरी बात, एक्स ग्रेसिया इंटरिम रिलीफ अगर है तो फॉर ए सर्टेन पीरियड इट शुड बी होना चाहिए, जब तक पेंशन अपडेशन का काम पूरा नहीं होता, मसलन 6 महीना साल भर।
लेकिन आप 12th बाइपार्टाइट के पीरियड के लिए यानी 27 यानी कि अगले 4 साल तक आप ये चाहते हो कि पेंशन अपडेशन का मुद्दा लोग भूल जाएं। 27 फिर इनिशियल शुरू होते होते 28, 29 यानी कि यूबीओ चाहती है, एआईबीए चाहती है कि पेंशनर के दिमाग में जो पेंशन अपडेशन का कॉन्सेप्ट घूम रहा है वो 5 साल के लिए एज इट इज छोड़ दिया जाए। और फिर कोई मुद्दा जब 28 साल से हम नहीं पूरा करा पाए तो अगले 5 साल और छूट जाएगा तो ना गवर्नमेंट को चिंता है, ना आईबीए को चिंता है, ना यूनियन को चिंता है। और हमारे रिटायरी साथी धीरे धीरे करके एक एक करके इस दुनिया से पलायन करेंगे, लेकिन उनको जो लाभ मिलना चाहिए वो लाभ नहीं मिल पाएगा। सो हमारे पेंशन अपडेशन में जो सबसे बड़ा रोड़ा है वो है यूबीओ और आईबीए। यूबीओ आईबीए इसलिए नहीं कर सकते कि आईबीए तो हमारी संस्था है नहीं, वो तो गवर्नमेंट की स्पोक्स पर्सन है। सो अगर यूबीओ और एआईबीए इसका विरोध करती तो शायद हम किसी नतीजे पे पहुंच सकते थे। और अब रह गया मामला कोर्ट का, तो कोर्ट की महिमा कोर्ट ही जाने, लेकिन जो पेंशनर के साथ हो रहा है वो उचित नहीं है। एक्सग्रेसिया का प्राविधान अगर करना है तो एक जिसे इंटरिम रिलीफ कहते हैं, तो इंटरिम रिलीफ का पीरियड 5 साल 6 साल के लिए नहीं होता है, एक शॉर्ट पीरियड के लिए होता है टू रिजॉल्व द मेन इश्यूज। थैंक यू फ्रेंड्स, नमस्कार।